नमस्कार दोस्तों, कार से आगरा जाने के लिए सुबह जल्दी निकले। यमुना एक्सप्रेसवे से आरामदायक सफ़र का आनंद लें। सबसे पहले ताजमहल देखें, जो दुनिया के 7 अजूबों में से एक है। इसके बाद ऐतिहासिक आगरा फोर्ट घूमें। आगरा का मशहूर पेठा ज़रूर चखें। शाम को मेहताब बाग, ताजमहल का खूबसूरत नज़ारा देखें और फिर इस यादगार ट्रिप के साथ घर वापस लौटें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।